वेलकम टू शिवम आईटी सर्विस। तो आज हम फिर से आ गए हैं बहुत दिनों बाद एक न्यू सिस्टम के साथ। बीच में हमारे कुछ कारण के वजह से ये हमारा वीडियो बंद था, अभी फिर से ये हमारा कंटिन्यू होगा। तो आज हम पीसी जो बिल्ड कर रहे हैं ये हमारा अंडर 65 के बजट में है। तो अभी इसमें हम क्या क्या यूज़ करेंगे ये अभी आपको पूरा डिटेल्स में अभी बताएंगे। सबसे पहले मैं बता देता हूँ, इसमें जो हम CPU यूज़ कर रहे हैं वो AMD Ryzen 5 3600 है, जो कि ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस माना जाता है। ये CPU Ryzen 5 में ज़्यादा ही चलता है विदाउट ग्राफिक्स। जो अगर आप ग्राफिक्स कार्ड लगा रहे हैं तो विदाउट ग्राफिक्स ये CPU भी बेटर है आपके लिए। कम बजट में, नॉर्मली बजट में अच्छा CPU है। इसके साथ हम यूज़ करेंगे गीगाबाइट का B450 DS3H वाईफाई, जो कि वाईफाई और ब्लूटूथ दोनों इसमें इनबिल्ट मिल जाता है। प्लस ये 4 रैम स्लॉट के साथ में मिलेगा आपको, और इसका परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है। और इसके साथ में हम यूज़ करेंगे एडाटा 16 GB रैम यूज़ करेंगे 8x2, जो कि हमारा एडाटा XPG कंपनी का है, जो B30 बोल की ये रैम आता है। 8x2 32 मेगाहर्ट्ज़ में है ये। और इसके साथ हम यूज़ कर लेंगे, जो कि कस्टमर का रिक्वायरमेंट था, वो अलग से कूलर लगाएंगे। तो उसके लिए एक उनके बजट में जो ये कूलर आ रहा है, कूलर मास्टर का HyperX 212 बोल के एक्सपेक्ट्रम मॉडल बोल के आता है कूलर। ये उनके बजट के लिए वो ये लगाएंगे, फिर जाके वो चेंज करेंगे तो वो 240 या 360 लगाएंगे बाद में। अभी उनके बजट में फ़िलहाल यही है। और इसके साथ हम यूज़ करेंगे गीगाबाइट का 1650 ग्राफिक्स कार्ड। और इसके साथ हम यूज़ कर लेंगे क्रूशियल का NVMe P3, जो कि 500 GB में है। ये P3 मॉडल बोल के आता है। और अभी हम यूज़ करेंगे साथ में इसके साथ कूलर मास्टर का कैबिनेट, जो कि 3 फैन के साथ में आता है। ARGB कैबिनेट है, ये मदरबोर्ड सपोर्टेड कैबिनेट है। ये लाइट वगैरह सब मदरबोर्ड से कंट्रोल हो जाएगा। कूलर मास्टर का CMP 520 मॉडल बोल के आता है ये। और इसके साथ हम PoC जो यूज़ करेंगे वो गीगाबाइट का P550, ये हमारा SMPS है, यूज़ करेंगे। तो अभी आप हमारे वीडियो में बने। और इसके साथ हम यूज़ करेंगे ये जेब्रॉनिक्स का ट्रांसफार्मर कम्बो आता है, जो कि कीबोर्ड और माउस दोनों साथ में है। और इसके साथ में हम यूज़ करेंगे गीगाबाइट का G27F2, जो कि ये हमारा मॉनिटर है 27 इंचेस। वो भी हम अभी आपको दिखाएंगे, वो यूज़ कर रहे हैं। और अभी तब तक आप हमारे वीडियो में बने रहिए। अभी इसे हम पूरा प्रॉपरली कंप्लीट करने के बाद, असेंबल करने के बाद, रेडी करने के बाद फिर आपसे मिलेंगे। तब तक आप हमारे वीडियो के साथ बने रहिए।